क्वेश्चन है ना बहुत सिंपल सा है, इसमें आपको एनर्जी दी हुई है किसके बराबर है 3.31 इलेक्ट्रॉन वोल्ट्स, और आपको इसमें ये भी दिया हुआ है कि मतलब आपको फ्रीक्वेंसी निकालनी है और प्लैंक्स कांस्टेंट का वैल्यू दिया हुआ है। आपको पता है कि जो एनर्जी है ना वो किसके बराबर होती है, एच इंटू न्यू। एनर्जी आप यहाँ पे मगर किस में दी हुई है, इलेक्ट्रॉन वोल्ट्स में, जूल्स में नहीं। तो आप पहले इसको जूल्स में कन्वर्ट करोगे बिकॉज प्लैंक्स कांस्टेंट का वैल्यू जूल सेकंड में दिया हुआ है ना। तो एनर्जी के बदले आप लिखोगे 3.31 इंटू 1 इलेक्ट्रॉन वोल्ट है वो किसके बराबर होता है 1.6 इंटू 10⁻⁻⁻19 है ना। जूल्स में हो गई आप कन्वर्ट। अब इसको आप एच का वैल्यू क्या होता है 6.6 इंटू 10⁻⁻34 -34 और आपको न्यू यानी कि फ्रीक्वेंसी निकालनी है। तो इसको आप सॉल्व करो, इसको मैं 3.3 रखती हूँ 1.1 2.2 हो जाएगा 1/2 इंटू 1.6 into 10 raised to the power -19 divided by 10 to the power -34 वो किसके बराबर होगी आपकी फ्रीक्वेंसी, है ना। अब इसको आप जब फर्दर सॉल्व करोगे ये ऊपर आएगा ना -34 ऊपर आएगा और +34 बन जाएगा। तो आप करोगे जो ये 2 है ना जिससे आप इसको करोगे 0.8 आता है, तो इसका आंसर आपको आएगा 0.8 इंटू 10 to the power I guess 25 नहीं 15 सॉरी 15 है ना 15 हर्ट्ज। यह आपकी फ्रीक्वेंसी मतलब आपका। तो यहाँ पे बस ये ख्याल रखना है इलेक्ट्रॉन वोल्ट्स को नजर रखनी है, अगर जूल्स में होगा तो फिर आपको कुछ मसला नहीं है, इलेक्ट्रॉन वोल्ट्स में होगा तो आपको 1.6 इंटू 10⁻⁻19 के साथ मल्टीप्लाई करना है।